बड़ी खबर रशिया से कि रूस में भी अब बर्ड फ्लू इंसानों में फैल गया है और इस हवाले से पहला केस जो है वो सामने आया है। पोल्ट्री के बाद इंसानों में भी बर्ड फ्लू की तस्दीक हो चुकी है। रशिया के अंदर रूस में नए वायरस का पहला केस जो है वो सामने आया है। उसके साथ साथ ही आपको बताते चलें कि इससे कबल भी कई ममालिक में भी बर्ड फ्लू के जो इंसान में ट्रांसमिट हुआ है, इसके केसेस सामने आए थे। H5N8 स्ट्रेन जो है वो रिपोर्ट रशिया, यूरोप, चाइना और मिडल ईस्ट के कई ममालिक में जो है पाया गया है। इस सिलसिले में भारत के अंदर भी कई अहम इकदाम उठाए गए हैं और जो इस सिलसिले में अगर रशिया की बात करेंगे तो रशिया के अंदर ये सामने आया है जब 5 मजदूर जो है वो एक पोल्ट्री फार्म में काम कर रहे थे, वो इसके शिकार हुए हैं। उसके बाद अगरचे वो सेहतयाबी हुई है, ताहम कुछ दिन गुजरने के बाद ही ये एक नया केस जो है वो सामने आया। सिलसिले में रशिया की जानिब से कहा गया है कि जो पोल्ट्री फार्म में काम करने वाले मजदूर हैं या वहां पर जो पोल्ट्री मुर्दा पाए जाते हैं, मरे जाते हैं, उसके बाद ही अगर उस माहौल में कोई इंसान रहता है उसके इर्द गिर्द तो उससे खतरा लाहक होता है। इस वायरस का खतरा ज्यादा रहता है। और इस बीच रूस के साथ साथ यूरोप, चीन और मिडिल ईस्ट के अलावा जो कि नॉर्थ अफ्रीका के हिस्से हैं, वहां पर भी इस तरह के केसेस जरूर आए थे, लेकिन अब तक किसी इंसान में केस नहीं पाया गया था। ये एक अच्छी खबर जरूर थी। मगर अब बर्ड फ्लू की तस्दीक इंसानों में भी हो चुकी है। रूस के अंदर जहां पर कुछ मजदूर पोल्ट्री के अंदर जो कुछ ने आपको बताया कि केसेस अब जिनकी तस्दीक हो चुकी है। और इसमें बड़ी बात यह भी माहिरीन की तरफ से की गई है कि इस वक्त जब पहले ही हम कोविड से निजात पाने की कोशिशें कर रहे थे तो मुख्तलिफ मकामात पर अगर आप कहीं पर भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कहीं मुर्दा परिंदों के राब्ते में आए हैं, उनको छुआ है, उन्हें टच किया है, तो वो चीज खतरनाक साबित हो रही है। और उसके बाद या फिर दूसरा, इसमें कहीं पर बर्ड फ्लू की तस्दीक अगर हुई है इंसानों के अंदर, तो उसमें एक और रीजन बड़ा हो सकता है ये कि दुनिया के किसी भी कोने के अंदर अगर आप खाने को सही ना पकाएं, खासतौर से चिकन को सही ना पकाया गया, तो उसका भी एक खतरनाक नतीजा साबित हो सकता है, जिसकी चपेट में कहीं ना कहीं रूस के अंदर कुछ लोग भी आए हैं। ये बात बर्ड फ्लू की, लेकिन बढ़ते हैं आगे, बात जरा आप कोविड की भी कर लेते हैं, क्योंकि मुल्क के अंदर जब भारत आते आते बर्ड फ्लू के केसेस की तस्दीक की बात होती है, तकरीबन 9 से 11 ऐसी रियासतें थी बशमूल जम्मू कश्मीर जहां पर बर्ड फ्लू के केसेस की तस्दीक हुई थी, लेकिन इंसानों का पहला केस रूस से सामने आया है। वहीं दूसरी तरफ कोविड-19 के केसेस मुसलसल बढ़ रहे हैं और दूसरी लहर के बीच मुल्क के कई हिस्सों में इस वक्त नई लहर की चपेट में 5 से 6 रियासतें आ चुकी हैं। क्या बात करेंगे कोविड-19 की, मुल्क में कोविड की अब नई लहर जो है वो शुरू हो चुके हैं। हुकूमत ने सभी इदारों को मुतहरिक रहने की हिदायत भी जारी कर दी है और कोविड से निजात के लिए किसी भी इंसान को किसी को भी लापरवाही बरतने के हवाले से इंतजाम की जानिब से हिदायत भी जारी किए गए हैं। और ये बात मरकजी वजारत सेहत की जानिब से आवाम को मशवरा दिया गया है कि एहतियात बरतना बहुत ज़रूरी है और जो कोविड-19 को लेकर जो वायरस मुखालिफ जो प्रोटोकॉल है या एहतियाती तदाबीर अपनाने के हवाले से पहले ही इंतजाम की जानिब से गाइडलाइनें जारी की गई हैं, उस पर अमल करने की सभी को अमल करने की हिदायत दी गई। आपको बताते चले कि मुल्क के अंदर मुख्तलिफ तकरीबन 5 से 9 कई ऐसे मकामात हैं जहां पर कोविड केसेस में मजीद इजाफा हुआ है और उसको मद्देनजर रखते हुए वजीर सेहत या इंतजाम की जानिब से सभी को एहतियात बरतने की अपील की गई है और जम्मू कश्मीर में भी इस सिलसिले में एहतियात बरतने की अपील की गई है। सरकार ने साफ कर दिया है कि अगर जो रवैया हमारा है इसी तरीके से हम चलते रहे तो सूरत हाल इससे भी इंतहाई अबतर हो सकती है। केरला, महाराष्ट्र, पंजाब, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश 5 ऐसी रियासतें जहां पर दोबारा कोविड के केसेस थोड़े कम हो रहे थे, लगभग खात्मे की या यूं कह लीजिए कोविड फ्री स्टेट्स होने जा रही थी, लेकिन उसके बाद नई लहर ने ऐसे जोर पकड़ा कि सिर्फ इस बात से अंदाजा लगा लीजिए 24 घंटों के दौरान महाराष्ट्र के अंदर 6112 नए केसेस रिपोर्ट किए गए, जिसके बाद सभी इदारों को मुतहरिक रहने की हिदायत दे दी गई है और किसी भी लापरवाही से बचा जाए। वजारत सेहत की तरफ से साफ कर दिया गया है कि अगर कहीं पर भी तेजी के साथ वायरस के केसेस इस तरीके से सामने आ रहे हैं तो बिना किसी लापरवाही के, बिना किसी ताखीर के मुतलका हुकाम को फौरी तौर पर यहां पर जानकारी फराहम की जाए ताकि मजीद खतरनाक सूरत हाल से या सूरत हाल अबतर होने से बचा जा सके। और इस बीच कोविड-19 की जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको अगर फॉलो नहीं किया गया तो आने वाले दिनों में ये 5 रियासतें जो इस वक्त सबसे ज्यादा मुतासिर दोबारा हो रही हैं, नई लहर की जद में आई हैं, ये 15 और 25 तक भी आंकड़े जा सकते हैं। मरकजी वजारत सेहत की तरफ से अवाम को मशवरा देने के साथ साथ ये इंतबाह दे दिया गया है।